क्या आपकी कार में भी रैटलिंग नॉइज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है एंड यू ऑफ रोड अलॉट एंड दीज स्मॉल नॉइजेज इरिटेट यू? दीज आर द लॉक्स जो आपकी कार डोर में इंस्टॉल्ड होते हैं, विच टाइम दे स्टार्ट टू रैटल अलॉट। आपको करना क्या है, यहाँ पर एक क्लोज टेप लगानी है ऑन द बेस वे जहाँ पे ये लॉक लगता है एंड इंस्टॉल द लॉक्स ओवर दिस टेप सो दैट ये जो रैटलिंग नॉइज़ है ये एलिमिनेट हो जाए। इट्स अ क्विक हैक दैट यू कैन डू इट योर सेल्फ एट होम। एंड ऐसी और वीडियो के लिए फॉलो